زانشبت الحروب وطالت لأن فاتورة هذه الحروب تدفعها لهذه الشركات الدول المتحالفة والدول المغلوبة وبعدما توقفت الحرب تأتي مرحلة الإعمار فتتقدم الشركات الأمريكية وتكسب به ما تكسب وتأخذ نصيبها الوافر من المساعدات المالية التي تقدمها الدول الإسلامية للبناء والإعمار لذلك نرى الولايات المتحدة وراء كل حرب ووراء كل صراع ووراء كل تمرد ووراء كل انقلاب عسكري ووراء كل صدام بين الحكومة وشعبها فالحروب هي الحياة لها لولا الحروب لمرضت وماتت ودفنت امریکی کمپنیاں الشرکات معنی کمپنیاں امریکی کمپنیاں المنتجۃ للسلاح اسلحہ بنانے والی اسلحہ کا پروڈکٹ تیار کرنے والی شرکہ آتا ہے شرکتن مصدر ہے شرکت جس کو ہم کہتے ہیں شرکت عربی میں شرکہ ہوتا ہے کمپنی میں شرکت ہوتی ہے نا پورے لوگ ہوتے ہیں اسی لیے اس کو شرکہ کہتے ہیں ان الشرکات الامریکیۃ المنتجۃ للسلاح امریکی کمپنیاں اسلحہ تیار کرنے والی والتی یملکھا اور جن کمپنیوں کے مالک ہوتے ہیں شخصیات رئیسیہ خاص پرسنالٹی کے مالک لوگ خاص شخصیتیں اہم جن کی مالک ہوتی ہیں یعنی وہ کمپنیاں بھی خاص آدمیوں کے ہاتھوں میں ہوتی ہیں تحتل مکانتا مرموقہ وہ کمپنیاں بڑا ممتاز مقام رکھتی ہیں تحتل مکانتا مرموقہ مطلب مقام ممتاز پر فائز ہوتی ہیں احتلا معنی اترنا وہ کمپنیاں اترتی ہیں ایک ممتاز مقام پر مطلب ممتاز مقام ہے ان کا یہ دوسری جگہ بھی استعمال کر دیتے ہیں جیسے کانت ہذی شخصیہ تحتل مکانتا مرموقتا فی ذلک العصر یہ شخصیت بڑا ممتاز مقام رکھتی تھی اس زمانے میں حضل کتاب یحتل مکانتا مرموقتا فی الکتب الادبیہ یہ کتاب ممتاز مقام رکھتی ہے ادبی کتابوں کے درمیان ویسے کہتے تھے تحتل مکانتا تحل بھی کہہ دیتے ہیں باب مجرد سے تحل مکانتا مرموقتا حل یحل اسی کا باب افتعال ہے تحتل یہ ممتاز مقام پر فائز ہیں کمپنیاں امریکی حکومت میں اولہا علاقت وثیقہ یا کم سے کم ان کمپنیوں کے مضبوط تعلقات ہیں تجاری یا تجارتی مع رجال الحکم حکومت کے لوگوں سے یا تو ڈائریکٹ حکومت ہی کے ہاتھ میں ہے اور کمپنیاں حکومت کے لوگوں کے یا حکومتی لوگوں کو ان کا بینیفٹ جاتا ہے اس کے مضبوط تعلقات ہیں ان کمپنیوں کے رجال الحکم حکومت کے لوگوں کے ساتھ فی الولایات المتحدہ امریکہ میں جو حکومت کے لوگ ہیں تحقق ارباحاً اور یہ کمپنیاں بہت بینیفٹ کماتی ہیں حق کا معنی یعنی ثابت کرنا اور ربح معنی فائدہ بہت فائدہ ثابت کرتی ہیں مطلب فائدہ حاصل کرتی ہیں بینیفٹس حاصل کرتی ہیں لا نستطیع ان نقدمها ہم ان کو بتا نہیں سکتے پیش نہیں کر سکتے اتنا فائدہ حاصل کرتی ہوں اذا نشبت الحرب کب جب جنگیں بھڑکتی ہیں تب ان کمپنیوں کو بہت فائدہ ہوتا ہے وطالت اور جنگ جتنی لمبی چلتی ہے تو یہ کمپنیاں اسی کو بھونتی رہتی ہیں کیش کرتی رہتی ہیں اور اس سے فائدہ حاصل کرتی ہیں کیسے لأن فاتورة هذه الحروب
इसलिए कि इन जंगों का बिल, पाथुरा माने बिल, इन जंगों का बिल तदफाओ हाल हाजी शरिकात इन कंपनियों ही के सामने पेश किया जाता है, तो वो जी इन जंगों का बिल इन्हीं कंपनियों में पेश होता है, फिर वो उसी से कि इतना नुकसान हुआ है लो जो है हम इसकी भरपाई करेंगे और हमें इतना पैसा दिया जाए, फातूरा माने बिल, आपने बिल अदा कर दिया, अल दफ़ात अल फातूरा, बिल भर दिया, दफ़ात अल फातूरा, अद्दैत अल फातूरा, इन जंगों का बिल तदफाउहा इन कंपनियों के सामने पेश करती हैं, अद्दुवल अल मुतहालिफा वो जो एलिमेंट वो जो हलीफ हुकूमतें होती हैं, हलीफ हुकूमतें क्या कहते हैं हलीफों को, अपोजिशन, वो तो अपोजिशन तो मुखालिफ होते हैं, जो हलीफ होते हैं, हलीफ कोई होता है उसको अंग्रेज़ी में वो नहीं इस्तिला नहीं नाम लुगत हलीफ को एलिम एलिमेंट एलाइज, अच्छा बहरहाल वो हलीफ हुकूमतें जो होती हैं दोस्त मुईद उसका उसका पैक्ट जिससे होता है अलाइनमेंट अलाइनमेंट हाँ शायद इस तरह से कुछ, तो वो हलीफ हुकूमतें अब उसमें जंग जहाँ हो रही हैं वहाँ की हलीफ हुकूमतें कहती हैं कि हमारे उनका इतना नुकसान हुआ, वो इस कंपनियों के सामने पेश करती हैं वो बिल, और ये कंपनियाँ उसको भुगतने के लिए और उसकी भरपाई के लिए पैसे चंदा करती होंगी और वो आलमी तंजीमों से लेती होंगी, वो हलीफ हुकूमतें या दुअलुल मगलूबा या मगलूब हुकूमतें ये तदफावा का फाइल हैं, वो बिल पेश करती हैं लिहाजी शरीकात इन कंपनियों को, बादमा तवक्कफतिल हर्ब, और ये तो जंग के दौरान जो नुकसान होते हैं तो फिर उससे भी ये लोग कैश करते हैं कंपनी वाले, और जब जंग बंद हो जाती है जंग बंदी के बाद ताती मरहलतुल एमार, अब वो आबादकारी करने का मरहला आता है फिर से बसाने का, जो जो बर्बादी हुई है उसको दोबारा बसाने का, आबादी को फिर से बहाल करने का मरहला आता है, तामीर व तरक्की का मरहला, तो फतकद्दमु शरीकातुल अमरीकिया, फिर ये अमरीकी कंपनियां उसमें भी वो आगे बढ़ती हैं, पहले तो जो नुकसान हुआ वो भी बिल इन्हीं के पास आया उससे भी कैश किया इन्होंने, और जब अब आबादी के लिए जो दरकार है वो भी कैश करेंगी, तो फिर ये कंपनियां आगे बढ़ती हैं आबाद करने के लिए, और तकसीब भी माँ तकसीब, और उससे भी कमाती हैं जो भी कमाती हैं यानी बहुत पैसा, और ताखुज़ु नसीबहा, और वो अपना भरपूर हिस्सा लेती हैं माली इमदाद का, और अल्लती तुकद्दिमुहा जो माली मुसाअदत पेश करते हैं इस्लामी हुकूमतें, इस्लामी इस्लामी हुकूमतों में ही कहीं हो रही है जंगे वहीं जो फिर बर्बादी हुई अब उसकी भरपाई भी उनको करना है, तो उसके लिए फिर यही कंपनियां सहारा बनती हैं, इन डायरेक्ट नहीं दिया जाता इन कंपनियों के थ्रू दिया जाता है, तो ये इस्लामी हुकूमतें वो मुसादत मालिया इन कंपनियों को पेश करती हैं लिल बिनाए तामीर व तरक्की के लिए, लिल बिनाए वल एमार तामीर व तरक्की के लिए, लिजालिका नर अल विलायत अल मुत्तहिदा वरा कुल हर्ब, इसीलिए यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को आप देखेंगे हर जंग के पीछे उसी का हाथ है, वरा कुल सिरा हर कश्मकश के पीछे, क्योंकि जंग ही से इनका वो चलता है सौदा, उनकी तिजारत जंग ही पर मबनी है, हर कश्मकश के पीछे देखेंगे, वरा कुल तमर्रुद हर बगावत के ख़िलाफ़ देखेंगे आप, पाकिस्तान में बगावत हो रही है तो भी उसमें उनका हाथ है, कहीं और बगावत हो रही है उसमें उनका हाथ है, वरा कुल इनकलाब इन अस्करीन कहीं फ़ौजी इनकलाब रूनुमा हो रहा है, फ़ौजी इनकलाब
जो अक्सर पाकिस्तान में होता है, तो वो उसके पीछे भी इनका हाथ रहता है। वरा कुल सिदाम बैन अलहुकूमत व शाबिहा, और हुकूमत और पब्लिक के दरमियान जो टकराव होते हैं, जितने सिदाम माने टकराव, उसमें भी इनका हाथ होता है। हुकूमत व शाबिहा, हुकूमत और पब्लिक के दरमियान। और फलहरूब ही अलहयातुल्ला, जंगे ही इन अमेरिका की हुकूमतों की ज़िंदगी हैं। लौलल हुरूब, अगर जंगे ना हो, लमरिज़त, ये बीमार पड़ जाएं और मातत, मर जाएं, और दफनत, और दफन हो जाएं। यह है बात। तो एहतराबियों के मायने हुए हैं, यानी जंग करने वाले भी हो सकते हैं, यानी जंग कराने वाले, हर्ब से बनाओ, या लूटने वाले, लूट खसूट करने वाले, लूट खसूट करने वाले। पढ़ लो दावत इस्लामी फिल आसर हाज़िर, हज़रत मौलाना का कोई मजमून छाँट करके दिया है किसी किताब के से। अच्छा है, 11 सफ़े पर। ये दूसरी किस्त है। अच्छा हाँ, दूसरी किस्त है, तो थोड़ा पहले वाले से वो ताल्लुक़ करना पड़ेगा। ये बात सही कह रहे, पहले वाले से वो उसका थोड़ा सा रिश्ता जोड़ना पड़ेगा। हालांकि आसान है, लेकिन फिर भी तो तशनगी होगी। इनको पढ़ेंगे क्या? दुरहिम फा, या और कोई सी किताब पढ़ेंगे इसके अलावा, कोई अदबी किताब?
और दूसरी बता। और दूसरी बता। कौन सी? और कौन सी है मुताले में? माजा खसीर अल आलम किन के मुताले में? तकमील वालों के। अच्छा, और वो तारीख और साले सवालों के मुकदमे मिन रवाय हजार और इस्लाम जदी और मिन रवाय हजार तीनों। तो ऐसा करो दो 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 दिन पढ़ लेते हैं सभी। दो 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 दिन पढ़ लेते हैं अगर वही शुरू करना है तो फ़ायदा तो हो ही जाएगा। वो भी वही फ़ायदा ताबी रात का ही करना वो भी होता रहेगा और वो जो मुताला भी कर लेंगे लोग इसी बहाने से। या ऐसा करें कि एक एक हफ्ते करके पढ़ें लगातार हैं एक एक हफ्ता। तो अभी पहले शुरुआत कहाँ से करें? ऊपर से माजा खसीर से माजा खसीर से फिर नीचे से शुरू करें नीचे से मिन रवाय हजारत ना। तो लाओ कल एक हफ्ता ये पढ़ लेते हैं फिर इसके बाद एक हफ्ते राबिया में कौन सी रही तरीक वो पढ़ लेंगे फिर वो पढ़ लेंगे। चलो एक एक हफ्ते पढ़ लेंगे फिर इतने में इम्तिहान आ जाएंगे है ना? नहीं तकरीबन आज ये जुमादल उला की कितनी हो गई 25 तो जुमादल उखरा रजब खैर अभी तो है इतने में नहीं आएगा दो राउंड हो जाएंगे जी दो राउंड। हाँ चल ठीक कल वही लाओ फिर मिन रवाय हजारत ना छांट के पढ़ लेंगे उसमें जो अच्छा सा होगा चैप्टर। वैसे जुमे के दिन नहीं निकलवाए कल आया रात में जाओ अभी बाद में जाना बहुत बाहर जाता है इलावा दो हफ्ते पहले गए कल नहीं आया था जुमे के दिन अरे से हमको जुमे के दिन नहीं गया था चल बाद में जाओ।